कहीं दूर एक देश में दो भाई रहते थे जो अपने बूढ़े वाले के वाहिद सहारे थे मगर उन दोनों भाइयों के दरमियान मोहब्बत की कमी थी बड़े भाई के दिल में छोटे भाई के लिए हमेशा से जलने की आग थी क्योंकि छोटा भाई खूबसूरत और खुश अखलाक था और लोग इसे पसंद करते थे एक दिन दोनों भाई शिकार के लिए निकले अभी तक कोई शिकार ना किया था कि वो एक वीरान गांव पहुंच गए जहां सब लोग छोड़ कर जा चुके थे वहां कहीं भी जिंदगी का निशान नहीं था मगर गांव के बीच में पानी के बर्तनों की एक लंबी कतार उल्टी रखी हुई थी ये क्या अजीब बात है छोटा भाई बोला आ उन बर्तनों को सीधा करें और देखें कि क्या उनके अंदर कुछ है नहीं बड़े भाई ने जवाब दिया इसमें जादू टोना तो हो सकता है उनको हाथ लगाना दानिशमंदी नहीं होगी ये कहकर वो पीछे हिट गया मगर छोटे भाई ने इसके खौफों का मजाक अड़ाया और बर्तनों को सीधा करना शुरू कर दिया इसमें कुछ नहीं है इसने पहले बर्तन को उठाते हुए कहा और इसमें भी नहीं और इसमें भी नहीं वो आगे बढ़ता गया लेकिन जब इसने आखिरी बर्तन उठाया तो एक बूढ़ी औरत बाहर निकली जो कैद से आजाद होकर खुश थी बजाय इसके कि वो इस जवान का शुक्रिया अदा करती जिसने इसे आजाद किया था वो बड़े भाई की तरफ मुड़ी और कहा मेरे साथ का मैं तुम्हें इनाम दू बड़े भाई ने डर के मारे पीछे हटने की कोशिश की मगर फिर उसने हिम्मत पकड़ी और बूढ़ी औरत और छोटे भाई के साथ चल दिया वो दिनों तक सफर करते रहे यहाँ तक के चांद जवानी से बुढ़ापे की तरफ बढ़ गया आखिरकार वो एक खिली जगह पहुंचे जहाँ खूब सब्ज घास थी और वहाँ उन्होंने रुकने का फैसला किया बूढ़ी औरत ने एक बड़े और कदीम दरख्त की तरफ इशारा किया अपनी कुल्हाड़ी लेकर इस दरख्त के तने में सुराख करो इसने छोटे भाई से कहा। देव जैसा काम था मगर छोटे भाई ने इसकी बात मानी और तीसरे वार पर दरख्त में एक बड़ा सुराख नमूदार हुआ जिससे चमकदार मवेशियों का पूरा रेवल निकला बूढ़ी औरत ने नौजवानों को हुक्म दिया कि वो जाएं और मवेशियों को अपने साथ ले जाएं, जो उन्हें कैद से आज़ाद करने के लिए इनाम के तौर पर दिए गए थे घर की तरफ सफर करते हुए भाइयों को एक खुश्क इलाके से गुजरना पड़ा जो सूरज की तब से जल चुका था कई चांद तक कोई बारिश नहीं हुई थी और सख्त जमीन उनके पैरों को जख्मी कर रही थी दरख्तों की शाखें खुश्क और सियाह हो चुकी थी जैसे उनका मजाक उड़ा रही हूँ और प्यास से जानवर बड़ी मुश्किल से चल रहे थे एक दिन जब उनकी ताकत खत्म होने के करीब थी छोटे भाई ने पानी की बहाव की आवाज सुनी और उम्मीद के साथ आगे बढ़ा यहाँ तक कि वो एक चटान के किनारे पहुँच गया नीचे इसने एक गहरा साफ तालाब देखा जिसमें एक आबशार से पानी आ रहा था जो वादी के दूसरी तरफ गिर रहा था मगर इतराई इतनी सख्त थी कि कोई आदमी वहां पाव नहीं रख सकता था मैं प्यास से मर रहा हूँ बड़े भाई ने कहा यह रस्सी लो और मुझे बांध कर नीचे उतार दो का मैं पानी पी छोटे ने उसकी बात मानी और जब बड़े भाई ने अपनी प्यास ली तो उसे दोबारा ऊपर खींच लिया अब मेरी बारी है छोटे ने कहा अपने जिस्म के गिर्द रस्सी बांधते हुए मुझे नीचे उतार दो ताका मैं भी अपनी प्यास बुझा सिक्कू बड़े ने इसे नीचे उतार दिया ताका वो पानी पी सके और फिर इसका दिल था, को छोड़ दिया। छोटे भाई को मरने के लिए छोड़ दिया जब वो घर पहुंचा, उसके वाले ने पूछा तुम्हारा भाई कहाँ है और ये खूबसूरत मवेशी और भीड़ कहाँ से आए क्या वो अभी तक वापस नहीं आया उसने जवाब दिया इसे तो मुझसे पहले ही यहाँ पहुंच जाना चाहिए था जहाँ तक इन मवेशियों और भेड़ों का ताल्लुक है ये मुझे एक बूढ़ी औरत ने दिए थे इसके जवाब से मुतमईन होकर बूढ़े आराम करने चले गए मगर रात में माँ ने अजीब ख्वाब देखे ख्वाब जिनमें इसके छोटे बेटे के साथ होने वाले बुरे वाकयात शामिल थे रोशनी की करने उसकी झोंपड़ी में दाखिल हुई उसने एक परिंदे की आवाज सुनी तुश्यू तुश्यू तुम्हारा बेटा पानी के किनारे मरने के लिए छोड़ दिया गया है इसने अपने शोहर को जगाया सुनो इसने चीख कर कहा बता रहा है कि हमारे बेटे के साथ कुछ बुरा हुआ है क्या तुम इसकी पुकार नहीं सुन रहे लेकिन शोहर ने उसके खौफों का मजाक उड़ाते हुए कहा यह शहद का पिंडा है जो हमें बता रहा है कि शहद कहाँ छुपा हुआ है का वो भी हमारे साथ दावत में शरीक हो सके जब हम छत्ते को लूटेंगे लेकिन माँ खामोश होने वाली नहीं थी और आखिरकार शोहर ने उसकी बात मान ली उन्होंने परिंदे का पीछा किया यहाँ तक कि वो पहाड़ी दर्रे पर पहुंच गए जहां भाइयों ने अपने सफर में तोकुफ़ किया था प्रिंदा एक लम्हे के लिए चटान के किनारे पर रुका और फिर वादी में नीचे उतर गया मर्द ने किनारे से नीचे झांका और अपने बेटे को देखा जो खुद को गुमशुदा समझकर तालाब के किनारे बैठा हुआ था और उसका सर उसके हाथों में था मर्द ने जोर से पुकारा तुम यहाँ वादी के नीचे कैसे आए ऊपर देखते हुए और अपने वालिद को देखते हुए नौजवान ने इसे सब कुछ बताया जो उसके और उसके भाई के साथ हुआ था कि किस तरह वो वीरान गांव में पहुंचे थे और बोली औरत को आजाद किया था और कैसे इसने इसे मवेशियों और भेड़ों से नवाजा था जब इसने इसकी कहानी सुन ली तो मर्द अपनी की तरफ रस्सी ले आए जबकि माँ वादी के ऊपर इंतजार करती रही और उसके बेटे को खाना फेंकती रही जो वो अपने साथ लाए थे खाने के बाद उसकी ताकत बहाल हुई तो मर्द वापस आया अपने साथ एक रस्सी लाया जिसे इसने अपने बेटे की तरफ फेंका नौजवान ने इसे अपने गिर्द बांध लिया और उसके वालद ने इसे दोबारा ऊपर खींच लिया अपने बेटे को देखकर कर माँ खुशी के मारे रोने लगी बाप का दिल अपने पहले बेटे की जुल्म पर गुस्से से भर गया इसने कसम खाई कि इसे सजा देगा लेकिन जब वो घर पहुंचे तो उन्हें मालूम हुआ कि बदिल नौजवान जा चुका था और कभी वापस नहीं आया